दोस्तों ये दोनों यहाँ पर एक प्रैंक करने वाले हैं, जिसमें कि लड़का लड़की के कपड़े पहनकर दूल्हे के पास जाएगा और उसको प्रपोज करेगा। सबसे पहले ये लड़का लड़की के कपड़े पहन लेता है और उसके बाद नकली बाल लगा लेता है। बाल लगाने के बाद एक लड़की इस लड़के का मेकअप कर देती है और ये लड़का पूरी तरह से तैयार होने के बाद अपने हाथ में फूल लेकर दूल्हे के पास चला जाता है और वहाँ जाकर खड़ा हो जाता है। उसके बाद ये सभी लोग कुछ देर आपस में बातें करते हैं। बातें करने के बाद जब दूल्हा इस लड़के का घूंघट हटाता है तो उसके बाद जो होने वाला है उसको जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को प्लीज सबर कराएं। चलो वैसे तो आप समझ ही गए होंगे, अगर समझ गए हो तो मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। दोस्तों जैसे ही ये दूल्हा उसका घूंघट हटाता है तो दूल्हा उसको देखकर डर जाता है।